अविचल मनुज। लिखो लिखो पुनः पुनः, खेतों पर खलिहानों पर, गांव की गलियों उन सूनी चौपालों पर। लिखो लिखो उन जर्जर वृक्षों के विषय में जो रहे अवस्थित साक्षी भाव से मौन, लेकिन कुछ शाखों कुछ पत्तों के स्पंदन से एहसास कराते मानो वे भी शामिल रहते थे हर एक के संवादों में। एक वक्त अपनी उन चहल पहल भरी चौपालों में, क्या बच्चे क्या बूढ़े, मानो यह सब थे उनकी चौपालों के घेरों में। वो सुहावनी सी हर सुबह, वह उनके कांधों पर सर रखकर अलसाती सी दोपहर, फिर सांझ हुई कि हल्ला गुल्ला शोर शराबा सारा जमघट ही मानो उनकी चौपालों पर। बीत गए वे दिवस सुहाने, बीत गई सारी बातें, रह गए निपट अकेले अपनी जर्जर काया में ऐसे वाल्मीकि हो जैसे। कहने को आते हैं यदा कदा कुछ लोग वहाँ अब भी उनकी सूनी चौपालों पर, लेकिन जहरीले नश्तर रख अपनी जुबानों पर। सुनते हैं अब भी वे सबकी बातें, सुन सिहर सिहर कपते हैं, फिर हो जाते हैं निमग्न अपने ही अतीत के उन ऐश्वर्यों उन स्मृतियों में, जब वृक्षों के संग रहकर हुए तथागत कितने। वह योग यज्ञ जब तब कैसा उनका पूजन अर्चन और तर्पण, लेकिन अब वह बात कहाँ। भुगत रहे हैं अब तो केवल विकट समय का यह नागदंश, किंचित उदास से अपनी नीति पर कट जाना तय उनका, लेकिन आश्वस्ति के भाव हैं अंकित उनकी देहों पर कुछ ऐसे, मानो कोई तत्वज्ञ जान गया हो जैसे। मिट्टी का मिलना तय है एक दिन आकाश में जैसे, लेकिन है फिर भी कसकर था मैं अपनी जर्जर काया से अपनी मिट्टी को ऐसे। किंचित भय से ग्रस्त कोई अबोध शिशु कसकर थामे हो अपनी माँ के आंचल को जैसे। विकट द्वंद्व है हर क्षण उनका जीवन, लिखो लिखो उन जर्जर वृक्षों की व्यथा कथा पर, उनकी शाखों पर यदा कदा आकर बैठी उस उदास सी शकुंतिका पर। लिखो नन्हे शिशु की हथेलियों पर, प्रकृति प्रदत्त अर्पित उस मध्यम आँच पर, फूलों से निकलती हुई आग पर। लिखो युद्ध से पहले के उस कल्पित गर्भोक्ति युक्त गगन गूंज विजयोल्लास पर, युद्ध के पश्चात शवों की देह पर पछाड़ खाते परिजनों के भीषण प्रलाप पर। लिखो तुम्हें ही लिखना है सभ्यता के उत्थान पर, संस्कृति के अवसान पर, मरण धर्मा देह की अंतिम परिणति अनवरत प्रज्वलित शमशान पर। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। इति शुभम।